हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल मस्त और बढ़िया होंगे। तो गाड़ी गैजेट गुरु की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेके आया हूँ यामाहा R15 वर्जन 4 का एग्जॉस्ट और इंजन नॉइज, जो उसका जो साउंड है वो मैं आपको यहाँ पे कंपैरिजन करूंगा सुजुकी जिक्सर SF250 के साथ। जी हाँ दोस्तों, तो दोनों ही बाइक फुल फेयरिंग रहने वाली है। दोनों ही बाइक 2 लाख रुपीज प्लस में जाती हैं और दोनों ही लगभग सिमिलर प्राइस के आसपास ही हमें ऑन रोड पड़ती हैं। और इतनी एक्सपेंसिव बाइक में दोस्तों एग्जॉस्ट साउंड कैसे मिलता है आज हम ये चेक करेंगे। और आज आप ये डिसाइड करोगे इन दोनों में से किसकी साउंड बेहतरीन है और नीचे कमेंट्स में बताओगे हमें। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आवाज सुनेंगे दोस्तों यामाहा R15 वर्जन 4 का। ये रहा दोस्तों यामाहा R15 वर्जन 4 का एग्जॉस्ट नोट और इंजन साउंड जो है। तो कैसा लगा अपना राय नीचे कमेंट्स में बताइएगा। अब वहीं अगला मैं जो कंपैरिजन करने जा रहा हूँ सुजुकी जिक्सर SF250 का। अब आप देखो और देख के आप नीचे बताना कि कैसी लगी इसकी आवाज़। तो यहाँ पे आप लोगों ने दोनों ही गाड़ियों की आवाजें सुन ली होंगी, साउंड सुन लिया होगा। तो आप फैसला करके ये बताओ दोनों में से प्राइस पॉइंट के हिसाब से किसकी साउंड ज्यादा बेटर है। हालांकि दोनों ही लगभग सेम प्राइस पॉइंट पे आती हैं और आपके हिसाब से कौन बेटर है तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हमेशा मैं इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलता हूँ आप सभी से ऐसे ही और नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए गुड बाय।